हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं मीवी रोम 2 ब्लूटूथ स्पीकर की। तो इसमें हमें फर्स्ट पे दिख जाता है 5 वॉट HD साउंड, 24 आवर्स प्लेबैक, ब्लूटूथ 5.0, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट। तो ये एक मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। और पीछे साइड पे हमें मीवी की तरफ से दिख जाते हैं कुछ स्पेसिफिकेशंस। इसमें है 2000 mAh बैटरी, 24 आवर्स प्लेबैक टाइम, वाटर एंड डस्ट प्रूफ, सुपर सॉलिड बेस एंड पावरफुल ड्राइवर्स, प्रीमियम बिल्ड विद मेटालिक ग्रिल, पेयर टू रूम स्पीकर्स फॉर डबल साउंड, पोर्टेबल एंड इजी टू केयर, 1 ईयर लिमिटेड वारंटी। तो इन चीज़ों के साथ हमें ये स्पीकर मिलता है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। तो इसको स्लाइड करने पे हमें सबसे पहले दिखता है मीवी पुश द लिमिट्स। तो हम इसको निकाल लेते हैं बाहर। तो ये कुछ हमें कार्ड मिलता है 1 ईयर वारंटी के साथ मीवी की तरफ से। और इसके अंदर हमें कुछ पेपर वर्क्स मिल जाते हैं। ये भी वैसा सही कार्ड है। और ये इसकी यूज़र मैनुअल है। तो ये है हमारा फाइनल स्पीकर मीवी। और ऑक्स केबल। इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। इस केबल पे लिखा हुआ है मीवी। इस केबल पे ब्रांडिंग, तो यहाँ पर मीवी की ब्रांडिंग है। और ये कुछ तो ये है हमारा फाइनल स्पीकर। इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं। तो ये हमें मेटालिक ग्रिल मिल जाती है और यहाँ पर मीवी की ब्रांडिंग। इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है काफ़ी। पीछे यहाँ पे मीवी लिखा हुआ दिख जाता है। और ऊपर साइड पे कुछ बटन्स हैं। और यहाँ पर ऑक्स और चार्जिंग केबल के लिए स्लॉट बना हुआ है। और ये एक माइक्रोफोन है। तो यहाँ पर ऑक्स लगती है और यहाँ पर चार्जिंग केबल। तो ये आप देख सकते हैं इसमें रेड लाइट जल गई है। ये चार्ज होना स्टार्ट हो गया है। तो चलिए इसको हम हटाते हैं और इसको प्ले करके देखते हैं। तो चलिए इसको ऑन करते हैं। Power on. Bluetooth mode. तो यहाँ पर ब्लू लाइट ब्लिंक कर रही है, मतलब ये ऑन है। अब जल्दी से इसको पेयर कर लेते हैं। Head. तो ये आप देख सकते हैं ये पेयर हो चुका है। अब जल्दी से हम इसमें एक सॉन्ग प्ले करते हैं। तो यहाँ से इसकी वॉल्यूम फुल है और यहाँ से बढ़ा के दे सकते हैं। इसकी साउंड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और फाइन बेस भी इसमें काफ़ी है। तो चलिए इसका जल्दी से हम वाटर टेस्ट कर लेते हैं।
तो हम इसको जल्दी से अब हम पानी में डालते हैं वॉल्यूम फुल करके। पानी में डालने के बाद इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, तो चलिए इसमें पानी एक बार भर के देखते हैं कितना आता है। तो आप देख सकते हैं ये पूरा भर चुका है, उसका वेट भी काफ़ी हो गया है अब। तो अब इसमें म्यूज़िक प्ले करके देखते हैं हम। तो आप देख सकते हैं इसकी आवाज़ काफ़ी अच्छी है और इसमें बेस भी फील होता है पकड़ने पे कि बेस है इसमें। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। बाय।